बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे आप लोग? सब उम्मीद आप सब लोग खैरियत से होंगे। मेरा नाम है अब्दुल और आप देख रहे हैं टैलेंट पाकिस्तान। जी तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ पैनासोनिक नेशनल के ओवरलोड के बारे में। मैं वीडियो में आपको एक लिस्ट दिखाऊंगा जो ओवरलोड के मतलब की होगी। ओवरलोड जो जितने भी हैं उन टोटल की ओवरलोड के जो नंबर होते हैं वो टोटल आपको इस वीडियो में मिल जाएंगी। वीडियो बहुत छोटी सी है पर आपके लिए बहुत इन्फॉर्मेशन इसमें है, तो इस वीडियो को पूरा वॉच करें ताकि आपको कंप्लीट आपको समझ आ पाए कि ओवरलोड का जो झंझट होता है आपके माइंड में कि ओवरलोड के ऊपर क्या नंबर लिखा हुआ और ये अब कितने नंबर का है, ये 1/5 का, 4 का, 3 का। तो इस वीडियो में आपको 1/10 का, 12 का, 1/8 का, 1/6 का, 1/5 का, 1/3, 4 टोटल ओवरलोड आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे। उनके नंबर आपको मिलेंगे। और एस्प्रा फ्रांस हो गया, ZDM हो गया, इलेक्ट्रोलेक्स हो गया, LG हो गया, टोटल जहाँ पे ओवरलोड यूज हो रहे होते हैं टोटल उनमें यही ओवरलोड यूज होते हैं। तो उन ओवरलोड के जो नंबर होते हैं वो टोटल आपको इस लिस्ट में मिलेंगे। इस लिस्ट को मैं आपको अभी दिखाने वाला हूँ। इस लिस्ट को आप जब देखेंगे तो आप हैरान हो जाएंगे, यार इतने ज्यादा नंबर कैसे याद करेंगे। तो वो कैसे याद करेंगे वो भी मैं आपको बता देता हूँ। इस वीडियो को आप डाउनलोड करके अपने पास रख सकते हैं। इस वीडियो में जो मतलब अगर डाउनलोड नहीं करने हैं आपने, इस वीडियो में जो लिस्ट है उस लिस्ट की आप पिक्चर स्क्रीनशॉट आप लेके रख सकते हैं अपने पास। अगर आप अपने पास रखेंगे तो जैसे ही आपके पास कोई ओवरलोड आएगा, आपको नहीं पता कि ओवरलोड ये कौन सा है, तो आप वो नंबर देख सकते हैं। वो ओवरलोड के ऊपर जो नंबर है वो ओवरलोड के साथ आप मैचिंग करके देख सकते हैं कि वो ओवरलोड कौन सा नंबर का है। तो आपके लिए वो बहुत आसानेबल होगा, आपके लिए बहुत आगे काम देगा वो आपको। तो चले मैं आपको अभी दिखा देता हूँ कि जो ओवरलोड के जो नंबर होते हैं वो टोटल कैसे हैं। चले बाकी बात मैं बाद में करता हूँ। दोस्तों आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे 1/3 के ओवरलोड के नंबर होते हैं टोटल, वो यही हैं। आप इन सब ये पैनासोनिक, एस्प्रा, फ्रांस, ZDM ये सब में आते हैं। तो ये आप ओवरलोड ये भी याद रखें, ये 1/4 के अब ओवरलोड स्टार्ट हो गए। 1/4 के जो ओवरलोड है वो आपको टोटल स्क्रीन पे ऊपर आपको नंबर ये दिखाई दे रहे हैं। ये नंबर आपके बस की बात तो नहीं होगी, ज़ाहिर सी बात याद करना। तो आपको इसलिए मैं कह रहा था कि आप इसको स्क्रीनशॉट लेके आप याद कर सकते हैं। अभी और भी हैं, अभी ये जो लिस्ट आ रही है ये भी 1/4 की है। आप देख सकते हैं आगे नंबर भी आपको दिखाया हुआ है। ओवरलोड जो 1/4 का ये भी ओवरलोड 1/4 का। इसलिए आपको ये टोटल नंबर आपको याद करने बहुत मुश्किल होंगे, इसलिए मैं कह रहा था, इसलिए आपको कह रहा था स्क्रीनशॉट भी साथ में लेके रखिएगा। 1/5 के ये ओवरलोड स्टार्ट हो चुके हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे ओवरलोड 5 के भी इतने ज़्यादा ओवरलोड हैं। ये अलग अलग कंपनियों की वजह से इतने ज़्यादा ओवरलोड, ये नहीं कि पैनासोनिक जो नेशनल का कंप्रेसर उसके ही ये सारे ओवरलोड हैं, और भी डिफरेंट कंपनियों के भी हैं। तो आप देख सकते हैं ये भी 1/5 के ही ओवरलोड है। जो और भी लिस्ट यहाँ पे शो हो रही है आपके पास, ये भी ओवरलोड जो है 1/5 के ही है। तो इसलिए आपको कह रहा था स्क्रीनशॉट लाजमी लीजिएगा। अगर आप इस वीडियो को पूरा वॉच करें तो इंशाल्लाह आपको भी इन्फॉर्मेशन टोटल मिली होगी। तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे 1/6 के ओवरलोड अब स्टार्ट हो चुके हैं। 1/6 के जो ओवरलोड वो भी काफ़ी क्वान्टिटी में है, वो भी काफ़ी ज़्यादा है। तो इसलिए इसको भी आपको याद करने के लिए आपको स्क्रीनशॉट लेने पड़ेंगे। मैं तो आपको यही कहूँगा कि इस वीडियो को आप सेव कर लें ताकि आप आगे आगे करके इस वीडियो को ही आप देख पाएँ आगे आगे करके कि कन्फर्म नंबर कौन सी जगह पे है। तो अब देख सकते हैं ये भी जो नंबर वो अभी 1/6 के थे। ये आप नंबर जो देख रहे हैं ये 1/8 के नंबर है। 1/8 के जो ओवरलोड होंगे वो इनमें यही नंबर आएगा। ओवरलोड अगर हम छोटा लगाएं तो उससे ये होगा कि बड़ी कैपेसिटी पे जब हम ओवरलोड छोटा लगाएंगे तो कंप्रेसर हीटअप होके यानी कि 1 एम्पेयर लेगा, तो ओवरलोड तो हमारा 8 एम्पेयर तक का है, इसलिए वो ओवरलोड ट्रिप हो जाया करेगा। इसलिए आपको लगेगा कंप्रेसर ही ख़राब है शायद। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे 1/10 के भी जो ओवरलोड है वो भी यहाँ पे टोटल डिटेल में आ रहे हैं। वो 4 ही थे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे 1/12 के जो ओवरलोड है वो भी काफ़ी ज़्यादा है। अब अंदाज़ा लगा सकते हैं आप यहाँ पे कि वीडियो में आपको बताना बहुत मुश्किल था, एक एक नंबर आपको बताना बहुत मुश्किल था, इसलिए मैंने आपको स्क्रीनशॉट में भी सभी बता दिया है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आज की वीडियो से आपको बहुत कुछ नया सीखने को मिला होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, प्यार से कमेंट भी कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर दीजिएगा ताकि आपको हमारी हर आने वाली न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।